जा रहा है। दे दिया आपको स्टार शॉट दे दिया। अभी इस तरफ। सबके लिए हाँ सबके लिए है ये ना मैम। अभी बिल्ली को ले आए। दिल्ली दिल्ली फिर दिल्ली जाना आप पड़ेगा। तिवारी के पास ही देख बिल्ली भी लेके आओ ना। अनन्या जी तिवारी के पास ही देख रहे हो। मैं बहुत बड़ी पेट लवर हूँ। जैसे मैंने कहा मेरे पास 2 कुत्ते भी हैं, पर मुझे कुत्ते बिल्ली सारे पेट्स पसंद है। जब मैं छोटी थी आई रिमेंबर जब फ्लड्स होते थे, हम जो बिल्डिंग में बिल्लियाँ हैं हम उनको रेस्क्यू करते थे और खाना खिलाते थे। और जब चिड़िया उनको चोट लगती थी और हमारे बालकनियाँ में गिर जाते थे, वी यूज्ड टू टेक केयर ऑफ़ देम टिल दे वर हेल्दी इनफ टू फ्लाई बैक। सो ये प्यार एनिमल्स के साथ हमेशा रहा है मेरे लिए। हमारी बिल्डिंग में हमारे पास एक वी हैव अ डॉग कॉल तारा, एंड सारे बिल्डिंग के लोग ने उनको साथ में अडॉप्ट किया है, एंड वी ऑल टेक टर्न्स इन टेकिंग केयर ऑफ हर एंड टेकिंग ऑफ हर वॉक्स एंड फीडिंग हर। या शी इज वेरी क्यूट। मैम आपको डॉग या कैट दोनों में से कौन सा सबसे ज़्यादा पसंद है? मुझे सारे एनिमल्स पसंद है। मेरे पास 2 कुत्ते हैं, बट आई रियली वांट अ कैट, पर माय पेरेंट्स आर लिटिल स्कैर्ड ऑफ कैट्स राइट नाउ। सो मैम अनन्या जी, पेट्स के ऊपर फिल्में बहुत कम बनती है हमारी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में ना। आप क्योंकि एक्टर है तो आप ऐसे चाहेंगे कि ऐसे फिल्में बने, आप उस फिल्म का पार्ट बनना चाहेंगे? yeah, I hope so. Student of the Year में I remember I had a dog in that film and I had a lot of fun shooting with it. तो yeah, I hope जैसे माली और मी है हॉलीवुड में, तो अगर एक रीमेक ऐसा बने, and I hope ना दे कास्ट एस्ट्रो माई डॉग, तो वो भी एक्टर बन सकता है। आई होप सो। तो ड्रीम गर्ल आने वाली है, फिर खो गए हम कहाँ भी आने वाली है, और फिर 3 और प्रोजेक्ट्स जो अभी अनाउंस नहीं हुए हैं, तो बहुत काम। हाँ नहीं अनाउंस होता मैम। आप भी चेक्स और डोनेशन दो तो मैं बताऊँगी। जी मैं सेमी फिनाले के लिए गई थी, पर बहुत मज़ा आया क्योंकि ये मेसी का लास्ट वर्ल्ड कप है, एंड आई वाज फुली सपोर्टिंग अर्जेंटीना, तो आई वाज वेरी एक्साइटेड। मैं एक फुटबॉल फैन बन चुकी हूँ। अनन्या मैम यहाँ पे मैं मेरे पास अनन्या जी आप मेरे तरफ देखो। अनन्या जी यहाँ पर भी मेरे पास जो ज्यादा डोनेशन अनन्या जी यहाँ पर भी। हाँ एग्जैक्टली। मैम यहाँ पे मेरी तरफ से यहाँ पे अमाउंट नहीं दिख रहा। थैंक यू। ये भाई अरे आपसे हट जाओ, सामने जाओ। आप देखकर हट जाओ। अनन्या मैम इधर। अरे तिवारी ने बनी के चक्कर में दूसरों अनन्या जी अनन्या जी सामने थैंक यू। एक उसके साथ क्या कर रहे हो आप पीछे? ऐसे भी या ऐसे भी यहाँ पे ऐसे भी या